नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में आपके साथ बात करूंगा आप अपने सैमसंग गैलेक्सी F12 फ़ोन में रिंगटोन को किस तरीके से बदल सकते हैं। दोस्तों चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। दोस्तों रिंगटोन बदलने के लिए आप जाएंगे अपने फ़ोन की सेटिंग में। दोस्तों सेटिंग में जाने के बाद में दोस्तों आपने साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने शो होगा। दोस्तों आपको ऊपर रिंगटोन का ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पर आपने रिंगटोन पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आपको फ़ोन की जितनी भी रिंगटोन्स हैं वो यहाँ पर शो हो जाएंगे। दोस्तों यहाँ से आप कोई भी रिंगटोन सेट कर सकते हैं।